अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। होप सो कि सब ठीक होंगे। अल्लाह का शुक्र मैं बिल्कुल ठीक हूँ। और इधर मैं आज नाश्ते के बाद धोने लगी थी कपड़े, मशीन लगाने लगी थी। तो ये देखें कपड़े वगैरह धोए, खाना वगैरह फिर भाभी ने बनाया, फिर वो किचन में लेके नहीं क्योंकि कपड़े काफ़ी थे। तो तकरीबन 3 से 4 घंटे लगे मुझे कपड़े धोने में। तो 2 दिन लगे उनको ड्राई होने में। हालांकि स्पिन भी किए थे लेकिन फिर भी इतना टाइम लगा क्योंकि कच्ची धूप है। तो स्ट्रॉन्ग धूप होती तो फिर भी था, फ़ौरन ही सूख जाने थे। लेकिन 2 दिन लगे कपड़े सूखने में। बस ऐसी फिर हमने ये वहाँ भाई कुछ चीज़ें लेके आए थे बच्चों के लिए, फिर हमने वो खाई, बड़ा मज़ा आया। और फिर भी ना खाने वगैरह से फारिग हो के तो फिर भाभी कहती हैं कि फ्रिज साफ़ कर लेते हैं, फारिग नहीं है। तो फिर फ्रिज साफ़ की मैंने, जो इसमें नेट वगैरह जो पार्ट्स दरवाजे में थे वो सारे वॉश कर लिए। भाभी ने अंदर से फ्रिज को साफ़ कर दिया। तो बस ऐसे ही होता रहा, मिल के हम दोनों ने काम ख़त्म कर लिया अपना, क्योंकि डैडी लोगों को आने में भी टाइम था। वहाँ भाई भी घर पे नहीं थे, बच्चे दोनों अपने साथ लगे हुए थे अपने खेल में। तो सोचा कि क्यों ना मौके का फ़ायदा उठाएं, बच्चे भी बिज़ी हैं, घर भी कोई नहीं है तो काम कर लिया जाए। तो फिर ये थी फ्रिज की फाइनल लुक। अब ये सारा ड्राई करके तो मैं फ्रिज ऑन करने लगी थी। ये निशान पता नहीं किस चीज़ का था, ये नहीं उतर रहा था। इसको ना उतारने की बहुत कोशिश की लेकिन नहीं उतरा। हमने कहा चलो, और ये देखें टन टन, ये सारी जालियाँ वगैरह इसके जो पार्ट्स थे वो सारे लगा दिए। और खाने में आज हमने बनाया था पालक चिकन, साथ में बिरयानी। तो बस इसी तरह दिन गुजर जाता है, पता ही नहीं चलता। और इधर ये देखें कैसे इधर अभी ना सफाई हुई थी और ये इधर लेट गया। होप सो कि आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो। लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, कमेंट में ज़रूर बताइएगा और बहुत अच्छा फीडबैक मुझे दें प्लीज़। इसी के साथ इजाज़त दें। अल्लाह।